यह लड़की अपने पति को धोखा दे रही थी। फिर एक दिन यह लड़का परेशान होकर अपनी पत्नी के ब्लाउज में जीपीएस लगा देता है और अपनी पत्नी का पीछा करने लगता है। पत्नी का पीछा करते करते ये लड़का जैसे ही कुछ दूर आता है तो देखता है कि मेरी पत्नी एक पार्क के अंदर जा रही है और अपने बॉयफ्रेंड से मिलने लगती है। क्या ये लड़का अपनी पत्नी को इसके बॉयफ्रेंड के साथ रंगे हाथों पकड़ पाएगा? आगे क्या हुआ देखने से पहले जो भी अपने पिता को दिल से प्यार करता होगा वह इस वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा और कमेंट में आई लव यू डैड जरूर लिखेगा। और यहाँ पर इस लड़की का पति आ जाता है और इन दोनों को रंगे हाथ पकड़ लेता है। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।